गैंडा दांत फाड़कर लकड़ी में छेद करता है। मजनू अच्छा। लकड़ी को देसी थार पर रखा तो अजगर भी अपना जलवा दिखाता और मजनू बत्तख से भोंपू बजाता है। दरअसल सभी जानवर टाइटैनिक जहाज बना रहे हैं क्योंकि बारिश से आइलैंड अच्छा, डूबने वाला है। टाइटैनिक सभी जहाज बंदर बन पेड़ रहा पर है। चढ़कर उसी पर कुल्हाड़ी बजा रहे हैं और खतरनाक गैंडा को आजाद करके लकड़ी चिड़ फाड़ रहे हैं। क्या सोच है रे तेरी? सभी लकड़ियों से जहाज बनकर तैयार हुआ और राजा की तीनों बाबू सोना ने फल सब्जी को जहाज में लोड किया। ये सब देखकर सूरज मजे लेता, लेकिन तभी मनहूस बादल आते और बारिश शुरू हो जाती, जिसे देखकर राजा और उसके सिपाही पुंगी बजाते। अच्छा राजा भी है।